الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين فقال الله سبحانه وتعالى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين میرے محترم دوستو بزرگو عزیزو ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ اسلام کو نقصان صرف مسلمان سے پہنچے گا یہود و نصارہ سے اسلام کا کوئی نقصان نہیں جس طرح اسلام کو نقصان صرف مسلمان سے پہنچے گا اس طرح دعوت کی اس کام کو نقصان صرف کام کرنے والوں سے پہنچے گا باطل دعوت کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا جو کام کرنے والا یہ سمجھتا ہو کہ ملکی اور عالمی حالات کا تعلق حکومتوں سے ہے وہ بڑے دھوکے میں ہے مجھے یقین ہے اس کا کہ کام کرنے والوں کے آپس کے افتراق کا اثر ساری دنیا کو توڑ کر رکھ دے گا جتنا اسلامی نظام اور اسلامی ممالک متاثر ہوں گے ان سب کی وجہ اور سبب خدا کی قسم میرے اور آپ کے سوا کوئی نہیں ہے یہ میں یقین کے ساتھ عرض کر رہا ہوں جب ایک ذمہ دار کی نیت کے بدلنے سے پھل کا رس کھٹا ہو سکتا ہے تو وہ کام کرنے والے جن پر عالمی ذمہ داری سمجھی جاتی ہے ان کی نیتوں کا اثر سارے عالم پر کیا پڑے گا اس کا اندازہ ہمیں خود کر لینا چاہیے ساتھیوں نے دعا کے لیے کہا کہ بنگلہ دیش کے حالات یہ ہیں میں نے کہا یہ حالات تو ہماری وجہ سے ہیں ورنہ ایسا ملک جس کی بنیاد اسلام ایسا ملک جس میں سب سے بڑا اجتماع دعوت اور دین کا مقصد اس میں یہ حالات پیش آئیں خدا کی قسم اس نظام کا کوئی تعلق حکومت سے نہیں ہے اس سارے نظام کے بگڑنے کا تعلق یہاں کے کام کرنے والوں سے ہے اخبار پڑھ کر یہ فیصلہ کر لینا کہ فلاں پارٹی کر رہی نہیں بالکل نہیں صرف کام کرنے والوں کے افتراق کی وجہ سے امت میں افتراق ہوگا اور کام کرنے والوں کی اجتماعیت کی وجہ سے امت میں اجتماعیت ہوگی اس کے علاوہ خدا کی قسم کوئی تیسری بات نہیں ہے حضرت کے بیانات صرف مطالعے کے لیے رہ گئے ہیں ساتھیوں کے پاس کبھی ان بیانات سے اپنے آپ کو متہم نہیں کیا اپنے آپ پر تہمت کبھی نہیں لگائی کہ یہ ہماری وجہ سے ہو رہا ہے اس لیے میرے محترم دوستو یہ بات نہیں ہے کہ اگر ہماری وجہ سے کام ہوا نقصان ہوا تو ہم کام سے بیٹھ جائیں گے نہیں اتنا نہیں ہے اتنا ہوتا تب بھی معاملہ آسان تھا اللہ رب العزت نے جن پر ذمہ داری ڈالی ہے اگر ان کی وجہ سے دین کا اور امت کا دینی مالی جانی نقصان ان کی وجہ سے ہوگا تو اللہ تعالیٰ کام کرنے والوں سے قیامت میں اس کا سوال کریں گے کلکم راعن وکلکم مسنوع عن رعیتہ کہ تم میں کا ہر ایک ذمہ دار ہے
और उससे उसके मातहतों के बारे में सवाल होगा। इसलिए मामला बाहर से मुताल्लिक नहीं है, यह ख्याल साथियों का गलत है। मामला तो काम करने वालों से मुताल्लिक है। मैंने अर्ज किया, जब एक अमीर की नीयत के बदलने से बाग के फल का रस खट्टा हो सकता है, तो जो मुल्की अमीर है वो जिम्मेदार, जो काम को लेकर चलने वाले हैं, उनकी नीयतों के आलम पर क्या असरात पड़ेंगे। इसलिए मेरे महतरम दोस्तों, हम में से हर एक अल्लाह के यहां अपने आप को कबूल करवाए, हम में से हर एक अपने आप को अल्लाह के यहां कबूल करवाए, और ये जहनों से निकाल दो। बिल्कुल मैं कसम खाकर कहता हूं कि इस काम में आगे बढ़ने का काम करने वाले से कोई ताल्लुक नहीं है, काम करने वाले से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। ना कोई किसी के जरिए आगे बढ़ सकता है, ना कोई किसी को आगे बढ़ा सकता है। काम बराह रास्त अल्लाह का है, इंतखाब अल्लाह खुद फरमाते हैं, अल्लाह यस्तफी मिन मलाइकति व रुसुल मिन नास, अल्लाह खुद इंतखाब करते हैं कि मुझे काम किससे लेना है। अगर खुदा ना करे हमारे जहन में यह बात है कि हमें कोई आगे बढ़ाए और कोई हमें सपोर्ट करे, या किसी के जहन में यह बात हो कि फना को पीछे करो, तो किसी को आगे बढ़ाने किसी को पीछे हटाने का इस काम में किसी को अल्लाह ने इख्तियार दिया ही नहीं है, बिल्कुल नहीं। इसका मैं कह रहा हूं कि कुरान ने इसकी गुंजाइश ही नहीं है कहीं कि कोई काम करने वाला किसी के जरिए आगे बढ़ जावे या कोई काम करने वाला किसी के जरिए पीछे हटा दिया जावे। कुरान ने इसकी गुंजाइश, भाई कलीम इधर आ जाओ, कुरान ने इसकी गुंजाइश कहीं नहीं छोड़ी। मैं सच्ची में बिल्कुल कुरान की रोशनी में अर्ज कर रहा कि कुरान ने कहीं गुंजाइश नहीं छोड़ी इसकी कि दीन की और दावत की मेहनत में कोई किसी को आगे बढ़ा दे, कोई किसी को पीछे हटा दे। ये कुरान की तालीम और कुरान के मजमून के ये बात खिलाफ है, ये मुमकिन नहीं है, ये साथियों को धोखा है। और ये क्यों है, ये बात क्यों है कि इन्होंने इनको आगे बढ़ाया, इन्होंने इनको पीछे हटा दिया, इन्होंने इनको जाय कर दिया, इन्होंने इनको इस्तेमाल नहीं किया, ये बात क्यों है। खुदा की कसम इसकी कोई वजह नहीं है सिवाय इसके कि हमारा ताल्लुक अल्लाह के साथ कमजोर है। इसकी मैं कसम खाकर कहता हूं इसकी कोई वजह नहीं है सिवाय इसके कि हमारा ताल्लुक अल्लाह की जात के साथ कमजोर है। क्योंकि यह मुमकिन नहीं है कि जिसको अल्लाह लाए उसको कोई रोक दे। अंबिया अलैहिस्सलाम कितने किन हालात में भेजे गए हैं कि आपके खानदान से लेकर तालिकीन दोस्तों तक दूर करीब वाला कोई कबूल करने को तैयार नहीं है, कोई माहौल ही नहीं है नबी के भेजने का, लेकिन अल्लाह मुंतखब करते हैं और अल्लाह मुंतखब करके भेजते हैं। तो मेरी ये बात आप हजरात दिल में उतार लेना और याद रखना कि इस काम में कोई किसी को ना आगे बढ़ा सकता ना पीछे हटा सकता, क्योंकि यह रास्ता महज सियासत का है। वहां रोजाना बनते हैं, रोजाना टूटते हैं, रोजाना उठते हैं, रोजाना गिरते हैं। जी हाँ, यहां यह किस्सा ही नहीं है कि इसने उनको आगे बढ़ा दिया, इसने उसको पीछे हटा दिया, इसने उसको मकाम दे दिया, इसने उसको मकाम से गिरा दिया। यहां यह किस्सा ही नहीं है। क्यों? इसलिए हदीस में आता है कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो उसको अपनी मोहब्बत का ऐलान फरिश्तों में फरमाते हैं, फरिश्तों में अल्लाह खुद ऐलान फरमाते हैं
कि ए फरिश्तों में फला इब्न फला से मोहब्बत करता हूं, तुम भी उससे मोहब्बत करो। फरिश्तों में अल्लाह खुद फरमाते हैं फरिश्तों से, फिर फरिश्ते नीचे के आसमान वाले से कहते हैं, वो आसमान वाले नीचे वाले आसमान से कहते हैं, वो आसमान वाले नीचे वाले आसमान से कहते हैं, वो आसमान वाले नीचे वाले आसमान से कहते हैं। हर आसमान पर इसका ऐलान होता है कि फला इब्न फला से अल्लाह मोहब्बत करते हैं, लोगों तुम भी उससे मोहब्बत करो। हदीस में है सुमयूद अलहुल कबूल फिल अर्द, फिर जमीन में इस आदमी की मकबूलियत को उतार दिया जाता है। बहुत आसान रास्ता है कि बजाय अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए मखलूक की खुशामद करो कि अपने आप को आगे लाने के लिए अल्लाह के साथ मामला ठीक कर लो।